चिंगम चबाने का तो मजा ही कुछ और है। ये ले चकिया चाय। हाँ लाओ मम्मी। मर गए। और रामखोर तूने मेरे बालों में चिंगम फंसा दी। अरे पापा ये तो निकल जाएगी। अरे ये तो और फैल गई। अगर आज ये चिंगम नहीं निकली तो तू तो गया। तुझे गर्म पानी से निकल जाएगी। ट्राई करते हैं। अब तो लगता है निकल जाएगी। आले तिंगम पति है। नहीं निकल रही। पापा ये लो तिंगम पे बल्ब रखो। ला दे गुल्लू बेटा। बर्फ पिघल गया पर ये नहीं निकली। पापा अब तो क्या? मेरे बाल